honey killers. वेलकम आप सभी का हमारे एक न्यू एक्साइटिंग वीडियो में। आज मैं छोटा वीडियो बनाने वाला हूँ अपने वर्ल्ड के कलेक्शन पे। तो वर्ल्ड देखना है, ये देखो हम ज़्यादा नहीं दिखा सकते क्योंकि हमारे पास उतना टाइम नहीं है, और दिखाऊंगा तो लगभग 5 से 10 मिनट निकल ही जाएंगे, जो वैसे भी बहुत कम ही होते हैं। बड़े बड़े यूट्यूबर्स को देखे तो उनके पास बहुत कलेक्शन होते हैं। और ये देखिए हमारा कलेक्शन खतरे वाला है, सीजन 8 से खेल रहा हूँ, एक नंबर कलेक्शन। हमारे एडी भाई ने भी हमारे आईडी में टॉप किया था, और ये आईडी मैक्सिमम 60 रुपया 50 रुपये में बिकेगी। हाँ सच बोल रहा हूँ, क्योंकि मैंने आज तक 60 का ही टॉपअप करा है अपने दोस्तों से, खुद नहीं अपने दोस्तों से। और जो बैकग्राउंड वॉइस आ रही है, सॉरी प्लीज़ गाइस। तो ये देखिए हमारे जूते के कलेक्शन, एकदम टट्टी वाले जो कलेक्शन है, देख लेना। तो कैसा लगा हमारा कलेक्शन ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना, और जाके हमारे दोस्त फ्रेंड एडी भाई को सब्सक्राइब करना प्लीज़ दोस्तों। और उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया रहना, और कोरोना के सीज़न में घर से बाहर मत निकलना। ओके बाय गाइस।